एक दिन गणेश जी लड्डू खा रहे थे। तभी नटखट कृष्ण बांसुरी बजाते हुए आए। कृष्ण बोले, गणेश जी, मुझे भी लड्डू चाहिए। गणेश जी हंसे और बोले, पहले एक सवाल। कृष्ण ने तुरंत जवाब दे दिया। तभी धरती से एक बच्चे की आवाज आई, भगवान, मुझे पढ़ाई में डर लगता है। गणेश जी ने कहा, मैं दूंगा बुद्धि। कृष्ण बोले, मैं दूंगा हिम्मत और खुशी। थोड़े ही दिनों में बच्चा मन लगाकर पढ़ने लगा। दोनों भगवान बोले, डर मत, मेहनत और मुस्कान सब कुछ आसान बना देती है। बच्चों, गणेश और कृष्ण भगवान के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।